हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के बारे में। इसके क्या मुख्य कारण हैं और ड्राई कफ या सूखी खांसी का क्या ट्रीटमेंट है और ड्राई कफ में कौन सी कफ सिरप यूज़ करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कफिंग या खांसी क्यों होती है। कफिंग ये हमारे बॉडी का रिफ्लेक्स एक्शन है जो हमारे एयरवे से डस्ट पार्टिकल्स, इरिटेंट्स या म्यूकस को बाहर निकालने में हेल्प करता है। कफ के दो टाइप्स होते हैं, पहला है ड्राई कफ यानी सूखी खांसी, दूसरा है वेट कफ मतलब गीली खांसी। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ के बारे में। ड्राई कफ में म्यूकस मतलब बलगम प्रोड्यूस नहीं होता है। इसमें कुछ कॉमन सिम्टम होते हैं जैसे गले में इरिटेशन होना और टिकलिंग सेंसेशन मतलब गले में गुदगुदी जैसा महसूस होना, जिसकी वजह से सूखी खांसी आने लगती है। बात करते हैं इसके क्या कॉजेज़ है। इसमें सबसे पहले मुख्य कारण है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन। अगर हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में अगर कहीं पर इन्फेक्शन हो गया है या इसके अलावा डस्ट या स्मोक या पोल्यूशंस का अगर एलर्जी है तब भी ड्राई कफिंग होता है। और इसके अलावा कोल्ड एंड फ्लू या एस्थमा है, ऐसी कंडीशन में भी ड्राई कफिंग होता है। या इसके अलावा बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन है या गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़ है, ऐसी कंडीशन में भी ड्राई कफ होता है। अब बात करते हैं ड्राई कफ में जो मेडिसिन यूज़ की जाती है। ड्राई कफ में मोस्टली 3 मेडिसिन यूज़ की जाती है। पहला है फिनाइल्फ्रेन, क्लोरफेनिरामाइन बिलिएट और डेक्सोमेथोर्फेन। कॉमनली ये 3 मेडिसिन ड्राई कफ में यूज़ की जाती है, जिसमें सबसे पहले है क्लोरफेनिरामाइन बिलिएट, जिसे CPM भी कहा जाता है। ये एक एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है जो एलर्जीज़ को कम करती है या एलर्जी को ठीक करती है, जैसे स्नीजिंग या छींके वगैरह आना, नाक से पानी बहना या आँखों से पानी बहना। ऐसी कंडीशन को ठीक करने के लिए एंटीहिस्टामिनिक ड्रग यानी क्लोरफेनिरामाइन बिलिएट यूज़ किया जाता है। और दूसरी जो मेडिसिन है वो है फिनाइल्फ्रेन, जो डिकंजस्टेड मेडिसिन है, जो कंजेशन है अगर नाक में या गले में, उसको कम करने के लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। और नेक्स्ट मेडिसिन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। ये एक एंटीटसिव या कफ सप्रेसेंट मेडिसिन है। जो कफ सेंटर होता है हमारे ब्रेन में, ये उसकी एक्टिविटी को डिक्रीज़ करके जो कफिंग हो रहा है बार बार, उसको कम करने का काम करती है। अब बात करते हैं कुछ पॉपुलर ब्रांड की, जिसमें सबसे पहले है फेंसोडिल DX, ZX, टस्क्यू DX, अल्कॉफ DX और एस्कोरिल DX। ये कुछ ब्रांड्स है और काफ़ी सारे अदर ब्रांड भी है जो कोई आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें मोस्टली जो मेडिसिन यूज़ की जाती है वो डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, CPM यानी क्लोरफेनिरामाइन बिलिएट और फिनाइल्फ्रेन। मोस्टली ये मेडिसिन इन कफ सिरप में यूज़ की जाती है। अब बात करते हैं इसके डोज की। तो इसका जो डोज़ है वो है 5 ml दिन में 2 बार, या अगर सीवियर कंडीशन है या बहुत ज़्यादा खांसी है पेशेंट को, ऐसी कंडीशन में 3 बार भी पेशेंट को दे सकते हैं। 3 से 5 दिन या इससे ज़्यादा दिन के लिए भी दे सकते हैं। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स की। तो इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है जैसे ड्रॉसीनेस यानी नींद आना, डिजीनेस, कन्फ्यूज़न यानी पेशेंट को कन्फ्यूज़न फील होता है, कन्वल्जन, नौसिया, वॉमिटिंग या डायरिया वगैरह हो सकता है। इसके अलावा स्किन पर रैशेस वगैरह आ सकते हैं या ब्लड विज़न, देखने में दिक्कत हो सकती है, सर दर्द, ड्राई माउथ यानी कि मुंह बार बार सूखना, पानी के बार बार प्यास लगना, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट पेशेंट में देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं कुछ इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस की। इसमें जो डेक्सोमेथोर्फेन मेडिसिन है ये 4 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं देना चाहिए,
ये 4 साल से कम उम्र के बच्चों में कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। तो ये थी कुछ इम्पॉर्टेंट मेडिसिन और कुछ कफ सिरप जो ड्राई कफ में यूज़ की जा सकती है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमको कमेंट्स में लिखकर ज़रूर भेजें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।